बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात इतवार 29 दिसंबर मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा? मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे। बहुत शुक्रिया। महकमे मौसमियात की ताज़ा सूरत हाल के मुताबिक इस वक्त मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम साफ़ और मौसम खुश्क, सर्दी की शिद्दत बरकरार। पंजाब के वस्ती इलाकों में धुंध की शिद्दत में इजाफा और कश्मीर और दीगर पहाड़ी इलाकों में मौसम जज़वी तौर पर अबरारूद। आज दिन के वक्त मुल्क के अक्सर इलाकों में, खास तौर पर जनूबी पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के तमाम मैदानी इलाकों में मौसम जज़वी तौर पर साफ़ और खुश्क रहा। सुबह और रात के औकात में ठंडी शिद्दत बरकरार। कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान की साहली पट्टी पर मौसम खुश्क और बसर सर्द। आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहने का इम्कान। आज रात कल सुबह के दौरान सुबह पंजाब के अक्सर वस्ती और जनूबी और मशरक़ी इलाकों में धुंध छाई रहेगी। इस दौरान फैसलाबाद, सरगोदा, फैसलाबाद, जहांगीरपंडी, भटियान, दियापुर, पाकपतन, शोरकोट, मियां, चन्नू और दीगर इलाकों में शदीद धुंध की लपेट में रहेंगे। पाकिस्तान के तमाम सियाहती मकामातों, कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान के अक्सर इलाकों पर शमूल साहली पट्टी पर मौसम खुश्क। सुबह और रात के औकात में शदीद सर्द रहने का इम्कान। शदीद धुंध के बाद पंजाब के मोटरवे पर गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। वेदर लवर्स, अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।